أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني يحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون أحمد ربي الله خير مالك مصلين على النبي المصطفى وآله مستكملين الشرفاء وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ کی جو صحت ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے عافیت اور سلامتی کے ساتھ ہوں گی پچھلے دو سے تین دن آئی تھنک سو میں سیشن نہیں کر سکا طبیعت تھوڑی سی ناساز تھی اللہ کے اذن سے اب اللہ تعالیٰ نے جو ہے شفا دی تو الحمدللہ وی آر بیک اور سورہ یوسف کو انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے آج اور لاسٹ جو ہمارا سیشن ہمارا ہم نے اختتام کیا تھا وہ تھا سورہ یوسف میں جب سٹوری وہاں پہ آئی تھی کہ پہلے صرف عزیز مصر کی بیوی نہیں عزیز مصر کی بیوی کے ساتھ اس سوسائٹی کی انفیکٹ مصر کی جو اس وقت کی جو جتنی بھی ایلیٹ عورتیں تھیں ان سب نے مل کے یوسف علیہ السلام کو ایک ٹریپ کے اندر پھنسانے کی کوشش کی تھی اور ان کو کائنڈ آف ایک سیکشل اسالٹ کہہ سکتے ہیں اس کو اس کے اندر انہوں نے اس ٹریپ کرنے کی کوشش کی تھی لیکن فصرف عنہ کیدہن اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر رحم کیا ان کو دور کر دیا اور زلیخا کے اپنے منہ کے الفاظ فاستعصم وہ بالکل واضح اور کھلے طریقے سے وہ پاک دامنی کے ساتھ ان ساری باتوں ان تہمتوں کے ساتھ بچ گئے اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا اور یوسف علیہ السلام کی دعا قبول ہوتی ہے اور اس کے اندر کیا کیا حکمتیں تھیں یہ ہم لاسٹ سیشن میں کنٹینیو کیا یہاں پہ آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَدَخَلَ مَعَهُ سِجْنَ فَتَيَانِ ان کو ڈنجنز کے اندر ان کو قید کے اندر ڈال دیا گیا اور ان کو نہیں پتہ تھا کہ کب اب ان کی واپسی ہوتی ہے تو وَدَخَلَ مَعَهُ سِجْنَ فَتَيَانِ جیسے ہی وہ داخل ہوئے قید کے اندر تو ان کے ساتھ دو فتیان دو جوان اور تھے جو ساتھ ان کے داخل کیے گئے اس قید کے اندر قال احدهما انی اراني اعصر خمرا تو جب وقت تھوڑا گزرتا ہے بیٹھتے ہیں باتیں کرتے ہیں حال احوال پوچھتے ہیں بھائی آپ کیا کرتے ہیں آپ کیا کرتے ہیں تو ہر انسان اپنا کوئی بتاتا ہے ایکسپرٹیز کہ میں یہ کرتا ہوں میں وہ کرتا ہوں تو ان میں سے یوسف علیہ السلام نے ان کو بتایا کہ میری ایکسپرٹیز میں سے یہ ہے کہ میں خواب کی تعبیر اللہ تعالیٰ نے مجھے سکھائی ہے بتائی ہے تو ان میں سے ایک جو تھا وہ نان بھائی تھا روٹیاں لگانے والا دوسرا جو تھا اللہ عالم اور دوسرا جو تھا وہ بادشاہ کا جو خاصم خاص انسان اس کو شراب پیش کرنے والا تھا تو اس کی ایکسپرٹیز یہ تھی تو اسی حساب سے انہوں نے دو خواب دیکھے اور خواب کیا تھا کہ قال احدهما انی ارانی اعصر خمرا ان میں سے ایک نے کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ میں خمر یعنی شراب جو ہے اس کو میں نچوڑ رہا ہوں یہاں پہ جو ہے نا آسرو کہتے ہیں جب آپ کسی فروٹ میں سے کوئی چیز ایکسٹریکٹ کرتے ہیں اور اس کو نچوڑتے ہیں
तो आसिर खमरा, तो वो देखता है कि मैं ख्वाब के अंदर शराब को निचोड़ रहा हूँ। वक़ाल आखर, दूसरे वाले ने कहा, इन्नी अरानी अहमिलु, मैं यकीनन देखता हूँ कि मैं उठाता हूँ, फ़ौक रसी, अपने सर के ऊपर, खुबज़न, रोटी को, ताकुल तैरु मिन, और उस रोटी में से परिंदे आके जो है ना वो खा रहे हैं। नबिना बितावीली इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन। उसके बाद वो कहते हैं कि आप हमें इसकी तावील यानी कि तफसीर बताएं ख्वाब की। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, यकीनन हम आपको अपना मुहसिन शुमार करते हैं। सबसे प्यारा जो पॉइंट है इस आयत के अंदर वो ये कि हमें बहुत दफ़ा शायद हम शर्म के अंदर और हया के अंदर बहुत सारी अपनी एक्सपर्टीज़ को नहीं बता रहे होते, नहीं छुपा और उसका इजहार नहीं कर रहे होते, तो उसकी वजह से बहुत सारी शायद ज़िंदगी के अंदर हमें अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती जिनको हम अवेल करते हैं। तो यहाँ पे इस बात से हमें पता चलता है कि कभी आपको ऐसा मौका मिले तो आपने बड़ा खुल के इजहार करना है कि आपको अल्लाह ताला ने क्या नेमतें और क्या एक्सपर्टीज़ आपको अता की हैं, ताकि हो सकता है कि ज़िंदगी में कहीं कहाँ पे आप जो है ना उसको यूज़ कर लें, किसी तरीके से वो यूज़ हो जाए। नंबर टू, किसी भी चीज़ को अल्लाह के रसूल की हदीस है, ला तहक़रन मिनल मारूफ़ी शैया, किसी भी चीज़ को आपने जो है ना हकीर नहीं समझना, किसी भी चीज़ को आपने हकीर नहीं समझना। अब उसको अगर हम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो है वो ज़माने के अंदर इसको सोचते कि यार मैं इनको ताबीर बता के मैं क्या हो जाऊँगा, जबकि पता है कि एक का ताल्लुक शराब जैसे एक मकरू धंधे से है जिसका ताल्लुक, तो नबी और कहाँ वो एक शराब का साखी काइंड ऑफ। तो किसी भी चीज़ को इंसान, हम जो है ना आज बोलें जी तकवा हमारा ये है और जो है ना परहेजगारी हमारी ये है कि हम बैठ जाएं और अल्लाह ताला जो है ना ख़ुद जो है ना वो आसमान से फरिश्ते नाज़िल करेगा और मौजदे आ जाएंगे और वो जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है ना वो आके हमारी मदद करेंगे। नहीं, अल्लाह ताला मौजदे भेजता है, अल्लाह ताला करामतें भेजता है, अल्लाह ताला फरिश्ते भेजता है, हज़ार हज़ार फरिश्ते भेजता है, 10,000 फरिश्ते ही भेजता है। अल्लाह जो है ना वो 600 पर वाले को भी भेजता है। जिब्रील अलैहिस्सलाम आते हैं लेकिन उसके लिए कुछ प्री रिक्विजिट्स होते हैं। वो क्या होते हैं कि आपने बड़ी छोटी छोटी चीज़ों के साथ अपनी ज़िंदगियों में अपने मनूवर्स करने होते हैं, बड़ी छोटी छोटी चीज़ों के साथ अपने लाइफ में आगे बढ़ के कुछ ना कुछ, इसे कहते हैं ना हाथ पांव चलाना, हाथ पांव मारना, वो करना होता है। इसकी मिसाल ये है, आप समंदर में और समंदर में ओपन सी के अंदर आप अकेले हैं, अब आप एटलीस्ट इतना तो काम करेंगे ना कि कुछ ना कुछ हाथ पांव मारेंगे, कुछ ना कुछ फ्लोट करने की कोशिश करेंगे, कुछ ना कुछ स्विम करने की, कोई लकड़ी का पट्टा मिल जाए, कुछ मिल जाए तो उससे आप कुछ अपने आप को सिक्योर करने की कोशिश करेंगे। या फिर दूसरा एक्सट्रीम एटीट्यूड क्या है कि हम अपने आप को जो है ना समंदर में छोड़ देंगे और हम वहाँ पे अल्लाह से दुआएं करते रहेंगे और हम ये समझेंगे कि यहाँ पे जो है ना एक बड़ी सी टाइटैनिक आएगी और आके हमें बचा लेगी। ऐसा कभी नहीं होता ज़िंदगी के अंदर। यूसुफ अलैहिस्सलाम इतनी क्रिटिकल कंडीशन के अंदर होते हुए भी आप देखें छोटी छोटी चीज़ों को यूज़ कर रहे हैं कि ठीक है मैं एक बड़े शर से बच गया हूँ, छोटे शर क्या मैं शिकार हो गया हूँ, अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को कबूल कर लिया है, लेकिन स्टिल मैंने कुछ ना कुछ हाथ पांव ऐसे मारने हैं ताकि मैं मेरी हालात जो है वो चेंज हो जाए। अल्लाह ताला सूरह रौद में कहते हैं इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह ताला किसी भी इंसान की, किसी कौम की, किसी नेशन की, किसी मुल्क की जो कंडीशन है, जो स्टेट है, जो हालत है, वो चेंज नहीं करता, हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक कि वो खुद उसको युगय्यिरु तग़यीरी बाब तफ़ील मज़ीद फ़ीगा सीखा है मुतअद्दी है, मतलब वो खुद कुछ नहीं करते, मतलब वो जो उनका जो इफ़ेक्ट है वो चेंज अपने से दूसरों तक वो ट्रांसफ़र नहीं करते। वो ट्रांसमिटिव एटीट्यूड जब तक उनका नहीं होता तब तक अल्लाह ताला भी कुछ उनके के लिए मदद नहीं करता। तो आज हम जिस स्टेट में भी हैं, चाहे हम रूहानी तौर पर, चाहे जिस्मानी तौर पर, चाहे फाइनेंशियल एस्पेक्ट से, चाहे सोशल एस्पेक्ट से, फैमिली के एस्पेक्ट से, अगर हम किसी घाटी के अंदर मौजूद हैं तो आप यकीन करें जब तक आप कुछ ऐसे मनूवर्स नहीं करेंगे, जब तक आप कुछ ऐसे हाथ पांव नहीं चलाएंगे, अल्लाह भी आपकी कोई मदद नहीं करेगा। हाथ पे हाथ धर के बैठना ये कहीं से किसी कुरान की एक आयत में एक चीज़ साबित नहीं होती, हमेशा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब नबी, मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना रहा हूँ, मैं कुरान आपके सामने रख रहा हूँ कि उन्होंने छोटी सी किसी चीज़ को है ना हकीर नहीं समझा। अल्लाह के रसूल ने कहा ला तहक़िरन मिनल मारूफ़ शैया, किसी भी अच्छे काम को, किसी भी भलाई के काम को, किसी भी पॉजिटिव काम को, किसी भी खैर के काम को जिससे आपको कोई नफ़ा, कोई फ़ायदा हासिल हो सकता है, उसको आपने छोड़ना नहीं है। उसको आपने ये असबाब अपनाने के अंदर की हिकमतें हैं कि आपने फिज़िकल रिसोर्सेज, ये हमारी मैथ्स और कैलकुलेशन का ताल्लुक है कि हमने उसको भरपूर तरीके से अवेल करना है और उसके बाद फिर हम अल्लाह के तवक्कुल करेंगे। अब आप देखें ना कि सिर्फ ख्वाब की ताबीर बताना,
ख्वाब की ताबीर बताना, और ये सिर्फ एक सलाम कॉन्वर्जेशन होती हैं, तो एक जेल में कॉन्वर्जेशन हो रही है और वो एक कॉन्वर्जेशन के अंदर ख्वाब की ताबीर बताना मिस्र का तख्त दे देगी यूसुफ अलैहिस्सलाम को। सुभान अल्लाह, सिर्फ छोटी सी ताबीर बता रहे हैं वो, और उस ताबीर की वजह से उनको तख्त मिलेगा, मिस्र की बादशाहत मिलेगी उनको। सुभान अल्लाह। तो ये लेसन हमें क्या देते हैं, ये इसका अमल क्या है हमारी ज़िंदगी के अंदर, किसी भी छोटी चीज़ को ज़िंदगी के अंदर हकीर ना जाने। अगर वो सुस्ती के अंदर बैठ जाते और उसको थोड़ा सा समझते थे तो वो शायद उनको वो मौका ना मिलता। तो एक पॉइंट आगे कौल लाया तिकुमत आमन तो ज़कौन ही, अब उनका जो टाइम था वो खाने का था, तो वो कहते हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम लाया तिकुमत तो आमन तो ज़कौन ही, कि तुम्हारे पास नहीं आएगा खाना, मतलब जो थोड़े शायद आधे एक घंटे बाद शायद आने वाला हो, इल्ला नबा तुकमा बितावील कौला ही आती हकुमा, मगर मैं उससे पहले ही तुम्हें जो तुम्हारे ख्वाब है उसकी ताबीर बता दूंगा। लेकिन उससे पहले की कुछ बातें हैं जो बड़ी ज़रूरी हैं, और उसके बाद वो कहते हैं ज़ालिकुमा मिम्मा अल्लमनी रब्बी, और ये जो मैं आगे चीज़ें बता रहा हूँ जो बताऊँगा ये वो है उन चीज़ों में से जो मेरे मेरे रब ने मुझे सिखाया। और ये इसे कहते हैं रेफरेंस देना, ये कहते हैं जिस कमा हक़ हो, जिसका इल्म है उसकी तरफ एट्रीब्यूट करना, जिसका पॉइंट जिसके नुकात हैं उसकी तरफ एट्रीब्यूट करना, और इसे कहते हैं कि सही जो एक इंसान तालिब इल्म होता है ये उसका उसकी शान होती है कि उसको जिसने जो उसका मुरब्बी होता है, जो उसका उस्ताद होता है, जो उसको सिखाने वाला होता है, तो वो उसकी तरफ उसको एट्रीब्यूट करे, उसको बताए। और आज हम इस चीज़ का वाकईतन जवाल मैं समझता हूँ इस चीज़ को, कि हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी कौम है सारी के इल्म है, सारे के सारे कहते हैं चोर को, इल्म के चोर है, इल्मी चोर है। तो हमारे शेख कहा करते थे कि बेटा तालिबे इल्म बनो, सारे के इल्म ना बनो। तालिबे इल्म क्या होता है, जो उस्ताद के पास जाता है या किसी किताब को भी पढ़ता है तो वो उससे पढ़ के कल को अगर किसी को बयान करता है तो वो उसका जो पॉइंट है, उसका जो नुक्ता है या उसका जो कॉन्सेप्ट है वो उसकी तरफ एट्रीब्यूट करता है कि मुझे फ़लाँ बंदे ने बताया था। और सारे के इल्म क्या होता है, किसी किताब से पढ़ेगा, किसी उस्ताद से पढ़ेगा, कोई वीडियो देखेगा, और उसके बाद वो क्या करेगा, अपने नाम से एट्रीब्यूट करके उस कॉन्सेप्ट को, उस प्रोडक्ट को आगे लेके बढ़ाएगा। ये सारे के इल्म होते हैं, और ये लोग जो है ये पनप नहीं सकते ज़िंदगी के अंदर, याद रखेगा। तो हमेशा तालिबे इल्म बने। और आप देखें यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती आज ही कि कहीं नफ्स के अंदर कोई एरोगेंस, कोई तकब्बुर ना आ जाए कि मैं ख्वाब की ताबीर बताने लगा हूँ, क्योंकि अल्लाह ताला ने वही के तौर पर दिया। डायरेक्ट अपने नफ्स का जो है ना तस्किया करते हैं और डायरेक्ट उसको एट्रीब्यूट करते हैं, ज़ालिकुम मिम्मा अल्लमनी रब्बी, ये मुझे मेरे रब ने जो इल्म सिखाया है ये उसके उसका थोड़ा सा एक हिस्सा है। इन्नी तरक्तु मिल्लत कौमिन ला युमिनून बिल्लाहि वहुम बिल आखिरतिहुम काफिरून, यकीनन मैं छोड़ के आया हूँ मिल्लत कौमिन, उस कौम की मिल्लत को यानी कि उस अकीदे को, ला युमिनून बिल्लाह, जो ईमान नहीं रखते अल्लाह के ऊपर, वहुम बिल आखिरतिहुम काफिरून, और आखिरत के तो वो है ही मुनकर, उस अकीदे को मैं छोड़ के आया हूँ। और किस अकीदे को मैंने अपनाया है, मतलब जेल के अंदर भी जहाँ पे इंसान बड़ी तकलीफ़ों के अंदर होता है और कंफर्ट जोन्स के अंदर नहीं होता, तो वहाँ भी जहाँ मौका मिल रहा है, जो ज़िंदगी में इंसान का असल मकसद है तौहीद की दावत देना, वहाँ पे भी खुल के डट के तौहीद की दावत देते हैं। वो कहते हैं व तबाह तो मिलत आबाई, मैं उस कौम उस अकीदे को छोड़ के आया हूँ जो अल्लाह के ऊपर ईमान लेके नहीं आते और वो आखिरत के ऊपर ईमान लेके नहीं आते। ये दो उनके मेजर मसले थे, वो अल्लाह को भी नहीं मानते थे और वो आखिरत को भी नहीं मानते थे, बल्कि मैं किसके ऊपर अब ईमान लेके आता हूँ, वह तबाह तो मिलत आबाई, बल्कि अब तो मैं अपने जो मेरे आबा व अजदाद हैं मैं उनकी है ना अकीदे को फॉलो करता हूँ। और वो कौन है, इब्राहिम व इसहाक व याकूब, जो कि इब्राहिम भी हैं, इसहाक भी हैं और याकूब अलैहिस्सलाम भी हैं। मतलब अपनी बात में वजन डालने के लिए बड़े बड़े नाम लिए, जो उस ज़माने के बड़े नाम मौजूद थे। और इसे भी पता चलता है कि ये जो तीन नाम थे जो ज़माने में मशहूर भी थे, जब भी उनको एज ए रेफरेंस पॉइंट देने के लिए उन्होंने ये तीन नाम यूज़ किए। और कहते हैं मा काना लना अन नुशरिका बिल्लाहि मिन शय, और हमारे लिए ये लायक नहीं है कि हम अल्लाह के साथ ज़र्रा बराबर भी शिर्क करें, ज़र्रा बराबर भी शिर्क करें, क्योंकि शिर्क एक ऐसा कबीरा गुनाह है, एक ऐसा कबी फेल है। अल्लाह ताला इसके बारे में कुरान में फतवा देते हैं, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही, अल्लाह ताला इस चीज़ को कभी माफ़ नहीं करेगा कि उसके साथ शिर्क किया जाए। वयग़फिरु मा दून ज़ालिक, और वो माफ़ कर देगा इसके अलावा जो चाहेगा। मा दून ज़ालिक, शिर्क से लेवल दूना जो वर्ड है ना, वो लेवल को कमी के लिए बताता है।
वो लेवल की कमी के लिए बताता है। वयफिरु मा दूना ज़ालिक, जो शिर्क से लेवल नीचे होगा, शिर्क से नीचे के जो लेवल्स के गुनाह हैं उनको चाहेगा तो माफ़ कर देगा, चाहेगा तो अदाब देगा, लेकिन स्टिल जो तौहीद वाला इंसान है उसके लिए खालिदीना फ़ीहा नहीं है, जहन्नुम में हमेशा हमेशा की ज़िंदगी नहीं है। वो जाएगा तौहीद वाले को तो अजाब दे सकता है अल्लाह ताला, लेकिन हमेशा हमेशा की उसके बाद उसके लिए जहन्नुम नहीं है। अल्लाह ताला ने जन्नत रखी किसके लिए, ये पॉइंट बड़ा ज़बरदस्त है हमारे समझने के लिए। अल्लाह ताला ने जन्नत रखी तौहीद वालों के लिए। जो इंसान शिर्क करता है, जो इंसान अल्लाह के साथ शिर्क करता है, इस इंसान को अल्लाह ताला ने जन्नत की खुशबू भी नहीं देनी, मतलब वो जन्नत की खुशबू जो जहन्नुमियों को भी नसीब होगी, मतलब वो दूर से कहीं से सूंघ लेंगे जन्नत की खुशबुओं को आ रही होगी, लेकिन मुशरिकीन जो होंगे उनको अल्लाह ताला जन्नत की खुशबू भी नहीं देगा, क्योंकि उन्होंने अल्लाह ताला का जो हक है अल्लाह ताला का हक मारा। और आज हम बड़े राइट्स की और हुकूक की बात करते हैं, तो नो डाउट एक जो ह्यूमन राइट्स बहुत मैटर करते हैं लाइफ के अंदर, हम उसको बिल्कुल अकाउंट में लेते हैं, लेकिन जब बात आती है अल्लाह के हुकूक में से और इंसानों के हुकूक में से, तो इसको हम थोड़ा अलग तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं। अल्लाह के भी दो किस्म के हुकूक हैं, एक वो है मतलब जो अल्लाह ताला ने इबादत रखी हैं, मतलब एक इंसान अगर इबादत को नहीं करता वो अल्लाह का हक है, अगर वो इबादत नहीं करता तो वो गुनाहगार है, वो स्टिल मुशरिक नहीं है। एक इंसान अगर लेट सपोज ज़कात नहीं दे रहा, वो गुनाहगार बहुत बड़ा है, लेकिन वो काफिर नहीं हो जाता, वो दारा इस्लाम से खारिज नहीं हो जाता। लेकिन एक इंसान अगर अल्लाह ताला का जो शिर्क करता है और अल्लाह ताला के जो ख़ास ख़ास हुकूक हैं इबादत के अंदर से, मसलन रुकू, सजदे, दुआएं, इसके अंदर जब वो अल्लाह ताला शिर्क करता है, ये वो हक है जो अल्लाह ताला कभी भी माफ़ नहीं करेगा इन चीज़ों को, कभी माफ़ नहीं करेगा इन चीज़ों को। हाँ, एक इंसान की इबादत अगर कम हो जाती है तो वो अल्लाह ताला के ऊपर चाहे तो उसको माफ़ कर दे, चाहे तो उसको अजाब दे। तो ये हुकूकुल्लाह के अंदर से दो कैटेगरीज निकलती हैं, और जो हुकूकुल इंसान है या हुकूकुल हैवान जो है, या फिर जिन्हें हम ह्यूमन राइट्स भी कहते हैं, या बाकी जो हमारे हुकूक हैं, उनके अंदर भी डेफिनेटली उसके अपने मराते और वो हैं। लेकिन जब हम बात करेंगे कि अल्लाह का हक और बंदे का हक, तो हमारे यहाँ सोसाइटी के अंदर बोला जाता है कि अल्लाह अपना हक तो माफ़ कर देगा, लेकिन अल्लाह ताला बंदों का हक माफ़ नहीं करेगा। तो बात ये कि ये समझने वाली बात है कि अल्लाह ताला के तौहीद वाला जो हक है अल्लाह उसको माफ़ नहीं करेगा। हाँ, जो बाकी इबादत वाला है उसके अंदर कमी कोताहियाँ अगर होती हैं तो हम अल्लाह ताला से उम्मीद रखेंगे अल्लाह ताला हमें जो है ना उसके अंदर माफ़ कर देगा। तो ये चीज़ें बड़ी हमें समझने की ज़रूरत है। तो कुरान का फैसला ये है कि जिसने शिर्क किया वो कभी भी जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, और अगर वो उसी शिर्क के ऊपर उसकी फौत की हो गई, उसकी मौत हो गई। अब पॉइंट ये है कि एक इंसान लेट सपोज शिर्क कर रहा है, अब उसको पता कैसे चलेगा कि मैं जो इबादत कर रहा हूँ ये शिर्क तो नहीं है कहीं पर? तो डेफिनेटली, अच्छा इसको इस तरह भी समझ सकते हैं कि एक इंसान इस तरह के मामलात करना इन्वॉल्व होता है लेट सपोज, तो क्या उसको पता चल रहा होता है कि वो शिर्क कर रहा है? ऐसा कभी भी नहीं होता। एक इंसान को पता हो वो शिर्क कर रहा है तो वो कभी भी शिर्क नहीं करेगा। हाँ, एक इंसान को पता हो वो गुनाह कर रहा है तो वो फिर भी वो करता रहता है। एक इंसान को पता है झूठ बोलना गलत बात है, एक इंसान को पता है माँ बाप की नाफरमानी गुनाह है, गुनाह कबीर है, पता है एक इंसान को। एक इंसान को पता है किसी के ऊपर जुल्म करना अल्लाह नहीं माफ़ करेगा, इस चीज़ को बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन वो फिर भी करता है। अब वो तौफीक की बात है, उसकी नियत की बात है, वो सारे बात के मामलात हैं। लेकिन कोई एक इंसान मुझे ऐसा दिखाएगा कि जिसको पता हो कि वो शिर्क कर रहा है और वो इल्मन अकीदतन परसेप्शनली उसको पता हो कि वो शिर्क कर रहा है फिर वो शिर्क करता हो, ऐसा कोई भी इंसान दुनिया के अंदर नहीं मिलेगा। जितने भी इंसान जिसको अल्लाह अपनी नज़र में, अपनी मुराद में जिसको शिर्क कंसिडर करता है, लोग अगर उसको कंसिडर नहीं करते तो वो लोगों का मसला है, लेकिन उनको नहीं पता वो शिर्क कर रहे हैं। अब ये कितनी गंभीर सिचुएशन है, एक इंसान अमल करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, लेकिन उसके जो अमल है वो ज़ाया है, वॉइड है। इनफैक्ट अल्लाह के रसूल सल्लम को अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं समझाने के, ताकि उम्मत को समझाया जाए कि लाइन अशरफ तलाया मतन अमल, ए मेरे हबीब, ए मेरे रसूल, ए मेरे प्यारे रसूल सल्लम, अगर आपने भी शिर्क किया लाया मतन अमल तो आपके भी जितने भी अमाल हैं वो हबत, वो ज़ाया हो जाएंगे, वो एक्सपायर हो जाएंगे, वो वॉइड हो जाएंगे, वो ज़ीरो हो जाएंगे। बोला तकुनन्ना मिनल खासिरीन, और ज़रूर बिल ज़रूर आप भी खसारे पाने वालों में से हो जाएंगे। तो ये जिंदगी, हमारी ज़िंदगी में बड़ी थ्रेटनिंग एलिमेंट है कि हमें पता ही ना हो तौहीद क्या है,
हमें पता ही ना हो शिर्क क्या है, जिसकी दावत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कैद के अंदर आके दे रहे। और कुरान के अंदर बड़ी थोड़ी जगहों के अल्लाह ताला ने कुछ वर्ड्स यूज़ किए हैं, एलम और एलमू, कई सूरह हदीद में मिलता है और मुख्तलिफ सूरतों के अंदर बड़े लिमिटेड 10-15-20 जगहों पर अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया। उसमें से एक जगह में अल्लाह ताला ने ये वर्ड यूज़ किया, एलमू मतलब होता है जानो सीखो। तो एक जगह पर अल्लाह ताला कहते हैं फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, सूरह मोहम्मद में, जानो इस बात को कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है। और अगर आज हमें नहीं पता अपनी इतनी 25 साल 50 साल 40 साल की ज़िंदगियों के अंदर, जहां हम दुनिया को बड़े भरपूर तरीके से जानते हैं, समझते हैं, देखते हैं, अगर हमें नहीं पता कि क्या चीज़ तौहीद है, क्या चीज़ शिर्क है, तो आप मुझे बस इस बात का जवाब दें, क्या हमें ये गारंटी होगी हम जो अमल कर रहे हैं या हम जो अकीदा रख रहे हैं वो खालिसतन तौहीद के ऊपर मबनी है? या कहीं ऐसा तो नहीं कि कुरान जैसे कहता है वमा युमिनू अक्सरहुम बिल्लाही इल्ला वहुम मुशरिकून, कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के ऊपर ईमान तो लाते हैं मगर साथ में शिर्क भी करते हैं। अल्लाह ख़ुद कह रहा है कि बहुत से मुशरिक ऐसे होते हैं, बहुत से शिर्क करने वाले ऐसे होते हैं जो अल्लाह के ऊपर ईमान लाते हैं, तौहीद भी शामिल होती है लेकिन तौहीद के साथ साथ शिर्क भी होता है। तो क्या कभी हमने बैठ के ये चीज़ सोची, चलें जी कलमा सीख लिया जाए, कलमा पढ़ लिया जाए, कलमे का मतलब क्या है, आखिर ऐसी क्या चीज़ है? अल्लाह के रसूल सल्लम कहते हैं कि मन कौल ला इलाहा इल्लल्लाह दखल जन्ना, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। क्या इतनी क्या बात है, अल्लाह ताला उसको जहन्नुम का अज़ाब नहीं देगा, क्या मतलब है इसका? मतलब तौहीद वो है क्या? आज हमारी सोसाइटी से जाके पूछें ना ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है, तो वो तो कहते हैं अल्लाह एक है। अच्छा जी, ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब भी अल्लाह एक है और कुल हुवल्लाहु अहद का मतलब भी अल्लाह एक है। तो जो फ्रेजेस हैं, जो अरबी का जो टेक्स्ट है वो तो डिफरेंट है, ला इलाहा इल्लल्लाह और कुल हुवल्लाहु अहद, दोनों का तर्जुमा एक कैसे हो सकता है? इतने सारे मुतरादिफ़ा, इतने सारे सिनोनिम्स ऐड हो जाएंगे। तो हम में से आज बहुत सारे लोग हैं जिन्हें वाकईतन कलमा भी नहीं पता और हम अपने आप को मुसलमान कह रहे होते हैं। और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की आप ज़िम्मेदारी देखें, वो किस तरीके से नबूवत के उस हक़ को अदा कर रहे हैं, तकलीफ़ों के अंदर भी, आजमाइशों के अंदर भी, कैद के अंदर भी, यहाँ थोड़ा सा उनको टाइम मिला, उन्होंने जैसे ही देखा कि यहाँ पर मैं तौहीद की दावत दे सकता हूँ, उन्होंने वहाँ पर खुल के डट के तौहीद की दावत दी, समझाया कि बस तौहीद होती है और दूसरी कोई चीज़ नहीं होती। माँ कहाँ लना अनुशे का बिल्ला मिन जाए, हमारे लिए लायक नहीं है, हमें ये जेब ही नहीं देता, हम तो अल्लाह के बंदे हैं, हम तो अल्लाह का खाते हैं, हम तो अल्लाह का पीते हैं, हम तो अल्लाह की दी हुई सांसों के ऊपर पलते हैं। और मैं छोटी सी नेमत का आज तस्करा करूँ, बड़ी छोटी सी नेमत है। एक इंसान था दुनिया के अंदर, बड़ा अमीर एक इंसान, उसका इंटरव्यू छपा, नाम मुझे याद नहीं, उसकी आँखों का मसला था जो उसकी पलकें हैं ना ऑटोमेटिक वाइपर्स जो, ये ऑटोमेटिक नहीं थी, हम जब चाहें ब्लिंक कर लेना, ये ब्लिंक कर रहे हैं हम, उस बेचारे को आंखें जो है ना वो यूँ खोल के अटका के रखनी पड़ती थी। पैसा अल्लाह ताला ने बहुत दिया था, छोटी सी नेमत बता रहा हूँ, पैसा अल्लाह ने बहुत पैसा दिया उसको। तो एक दफ़ा उससे इंटरव्यू किया गया, उससे पूछा कि अल्लाह ने आपको इतना अता किया है, कोई छोटी सी कोई एक ऐसी आपकी ख्वाहिश जो आप चाहते हो इस पैसों के बदले पूरी हो जाए? वो कहता है मेरे सारी ज़िंदगी भर की कमाई ले लो, मेरा पैसा ले लो, मेरी शोहरत ले लो, मेरा नाम ले लो, मेरे ब्रांडेड सूट्स ले लो, मेरे कलोन्स ले लो, मेरी गाड़ियाँ ले लो, मेरे मैंशंस और बंगलात और मेरे जो है ना ये पैलेसेस जो बड़े बड़े सब ले लो, मैं छोटी सी एक नेमत दे दो जो आज की टेक्नोलॉजी भी नहीं दे सकती मुझे, वो ये कि मेरी जो आँखें हैं ये झपकती नहीं है, मुझे इनको अटका के क्लिप से रखना पड़ता है, फिर बार बार यूँ आगे पीछे बंद करना पड़ता है, आप इसको खोल के रखें ना तो ये आँखें सूख जाएंगी, आपको चुभना शुरू हो जाएंगी, जलन होना शुरू हो जाएगी, पानी निकलना शुरू हो जाएगा। तो अल्लाह ताला की रहमतों में से एक रहमत है, अल्लाह ताला ने बड़ी नाजुक चीज़ को कवर ही इतना प्यारा दिया है, और देखिए अंदर करके रखा हुआ है, बिल्कुल बाहर नहीं निकली हुई। हम सजदा करते हैं हमारी आँख को कुछ नहीं होता, क्योंकि वो अंदर करके छुपा के रखी है, कोई डंडा मार दे, कोई बैट मार दे तो वो ऊपर लगता है, आँख बचा के रखी अल्लाह ताला, छोटी छोटी नेमत है अल्लाह ताला की, हम उसका खाते हैं। एक मेरे जानने वाले ने बड़ा ज़बरदस्त वाक़ बताया, एक मसनून अमल है कि जब तुम्हें तुम यौन करो, जब तुम जमाई लो ना, तो तुम मुंह के ऊपर हाथ रखो, उसके बहुत सारे हिकमतें बताई जाती हैं, उसमें से एक हिकमत ये है कि कोई मक्खी वक्खी मच्छर ना जाए अंदर, दूसरी हिकमत ये है कि शैतान भी दाखिल होता है, हदीस में अल्फाज हैं, तीसरा ये है कि जब आप हाथ रखते हो ना तो उतना खुल के आप यौन नहीं करते, खुल के आप जो है ना मुँह नहीं खोलते, जमा ही लेते हैं,
तो हमारे एक जानने वाले थे, उन मोहतरम ने क्या किया, जमाई आई तो बड़ी खुल के जमाई ली उन्होंने, अब अल्लाह के रसूल की सुन्नत की सरी मुखालिफत। तो उससे क्या हुआ, यहाँ के कुछ मसल्स थे जो क्या करते थे, मुंह खुलने के बाद उसको बंद करते थे, तो वो मसल्स क्या हो गए, आउट हो गए दोनों, एक तरह से समझे कि कोई हुक था वो हुक निकल गया। अब वो मुंह खुल तो गया, अब वो जबड़ा बंद ही नहीं हो रहा। आप सोचें, मुंह खोल के आप बात नहीं कर सकते, आप खाना नहीं खा सकते, आप चबा नहीं सकते, आप कुछ पी नहीं सकते। बेचारे को नाक से नालियाँ दें और उसके बाद नाली के तरी तरिए जो है ना उनको खुराक देनी शुरू की, बड़े अरसे बाद एक दो हफ्ता लगा फिर वो मसल यहाँ का रिलैक्स होकर वापस आया। तो ये छोटी छोटी नेमतें हैं, तो हम अल्लाह का खाएँ, अल्लाह का पिएँ, और उसके बाद फिर अल्लाह के नाम के साथ किसी और का नाम लगा दें, किसी और की दुआएँ हो जाएँ, किसी और के ऊपर तवक्कुल हो जाए, किसी और से मोहब्बत हो जाए, किसी और से खौफ हो जाए। और आज ही मैं कुरान पढ़ा था, अल्लाह ताला कहते हैं यख्शन्नास का खशयतिल्लाह अशद्दु खशिया। कभी कभी एक इंसान खौफ, खौफ के अंदर भी तौहीद है, पता है आपको, कभी कभी एक इंसान खौफ में इतना आगे बढ़ जाता है कि वो लोगों से ऐसे डरना शुरू हो जाता है कि जैसा कि अल्लाह से डरने का हक था। और आखिर ताला कहता है ओ अशद्दु खशिया, वो अल्लाह से भी ज़्यादा लेवल में डरना शुरू हो जाता है लोगों से। तो मेरे भाई, डरने में भी तौहीद है, मोहब्बत में भी तौहीद है। वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, जो अल्लाह के ऊपर ईमान लेके आते हैं वो अल्लाह ताला से शदीद तरीन एक्सट्रीम की मोहब्बत रखते हैं और तवक्कुल भी अल्लाह के ऊपर रखते हैं। हमें तवक्कुल अल्लाह फहुवा हस्बू, जो अल्लाह के ऊपर तवक्कुल करता है अल्लाह उसको काफ़ी हो जाता है। तो ये हमारे जो जज्बात हैं, हमारे जो एहसासात हैं, हमारे जो इदराकात हैं, हमारी सोच है, इन सब के अंदर तौहीद है। कुछ तौहीद वो है जो हम नमाज़ें अदा करके अपने अफ़आल के साथ करते हैं, कुछ तौहीद हमारी वो है जो हमारे कल्ब के, हमारे दिलों के अफ़ाल हैं, दिलों के हमारे कुछ काम ऐसे हैं जो परफॉर्म करके हमने तौहीद हासिल करनी है। तो ये बड़ी इसके अंदर साइंस है, कभी हम इसको भी पढ़ाएंगे, जिसको यूसुफ अलैहिस्सलाम कहते हैं माँ का अंदर मनुष्य का बिल्लाह मिल जाए, हमारे लिए हमें ये ज़ेब नहीं देता, हम तो अल्लाह के बंदे हैं कि हम अल्लाह के साथ ज़र्रा बराबर भी शिरक करें। और ये जो मिन शई जो है ना, मिन शई, ये नकिरा का फ़ायदा दे रहा है, मतलब उमूम का फ़ायदा दे रहा है कि एक ज़र्रा बराबर भी हम अल्लाह के साथ शिरक नहीं कर सकते। ज़ालिका मिन फ़ज़लिल्लाह अलैना, और ये जो तौहीद है ना हमारे अंदर, ये अल्लाह का फ़ज़ल है हम पर। और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह कहते थे ना कि तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, ये तौहीद की जो अमानत है सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारे। मतलब आप इतनी आराम से इस तौहीद वाले को नहीं मिटा सकते। तौहीद की जो बरकतें फजीलतें बहुत सारी हैं, अल्लाह ताला हमें तौहीद वाली मौत दे, अल्लाह ताला हमें शिर्क से बिदात से महफूज रखे। तो वो कहते हैं वाला नास ही वाला किन्ना अक्सर नास ला यशकुरून, हम पे भी अल्लाह ताला ने इस तौहीद की है ना जो फ़ज़ल हम पे भी किया अल्लाह ताला ने, वाला नास ही लोगों पे भी किया, वाला किन्ना अक्सर नास ला यशकुरून, लेकिन अक्सर जो लोग हैं वो इस तौहीद की वजह से, तौहीद के ऊपर अमल ना करके, या फिर तौहीद की अल्लाह ताला ने उनको जो फजीलत अता की है, जो नेमत अता की है, ला यशकुरून, उसकी शुक्रगुजारी नहीं करते, ना शुक्र ही रहते हैं। और तौहीद से नाशुक्री का मतलब क्या है कि इंसान जो है ना उस तौहीद का हक अदा ना करे, उस तौहीद को समझे ना, अपने रब को ना समझे। ये जो अल्लाह को जो समझ जाता है वो अल्लाह ताला से मोहब्बत करना शुरू कर देता है, और जब अल्लाह ताला से मोहब्बत करना शुरू करता है इंसान, वो फिर उसके गैर की तरफ ही नहीं देखता, वो सिर्फ एक अल्लाह होता है और बस सिर्फ अल्लाह होता है, अल्लाह के अलावा कोई दूसरा नहीं होता। उसके बाद वो कहते हैं या साहिबाई सिजनी, ऐ मेरे तौहीद की दावत को आगे बढ़ाते हुए, या साहिबाई सिजनी, ऐ मेरे कैद के साथियों। कितना प्यारा लफ्ज़ का चुनाव किया उन्होंने, ये नहीं बोला कि ऐ मेरे दोस्तों, और यहाँ पे या साहिबाई जो ना, ये या साहिबाइन था, तस्निया का सीगा, दोग थे, या साहिबाई सिजनी, ऐ मेरे कैद के साथियों। मतलब जो माइयत उन्होंने शो की है वो सिर्फ इतनी की है कि सिर्फ कैद की हद तक मेरे साथी हो। ये नबी हैं, एक एक लफ्ज़, एक एक एक्शन, एक एक जेस्चर मैटर में माने रखता है। तो कोई भी एक ऐसी एट्रीब्यूशन जो बाद में कहीं कायनात में जो है ना कोई हुज्जत ना बन जाए, या जिसका जवाब ना देना पड़ जाए, तो बड़ा नबी जो होते हैं, या फिर जो अल्लाह के जो नेक लोग, बड़े चुनिंदा लोग होते हैं, बड़े चुन चुन के बातें करते हैं, पहले तोलते हैं फिर वो बोलते हैं। तो यहाँ भी उन्होंने ये किया, या साहिब सजनी, ऐ मेरे कैद के साथियों, ये नहीं बोला ऐ मेरे दोस्तों। कैसे दोस्त हो सकते हैं, एक तो वो उस अकीदे के ऊपर नहीं, एक तो उस तौहीद के ऊपर नहीं, एक तो वो अल्लाह के बागी, एक तो वो अल्लाह के दुश्मन, एक तो वो अल्लाह से शिर्क करने वाले, ऐसे इंसान को दोस्त कैसे बना सकता है इंसान।
तो उनके लिए वर्ड क्या चूज़ किया, या साहिबा ये सच ए मेरे कैद के दोनों साथियों, तो मुझे एक बात बताओ, लॉजिकल रीजनिंग दी जा रही है। और बाब हम मुतफरिकून खैरुन अम अल्लाहुल वाहिदुल कहार, ये जो पितर बहुत सारे जो पालने वाले बनाए हुए हैं रब की जमा और बाप, जो मुतफरिकून हैं, जो हर कोई अपनी अपनी डेढ़ की मस्जिद बना के बैठा हुआ है, बेहतर है या फिर अम अल्लाहुल वाहिदुल कहार, या फिर वही अल्लाह वाहिद कहार वो बेहतर है? इतने बहुत सारे अच्छे हैं या एक अच्छा है? आज आप इसको इस तरह समझें, आज हम बड़े बड़े स्टोर्स बनाते हैं, बड़े बड़े मॉल्स बनाते हैं, क्या पर्पस होता है? वन विंडो या फिर वन रूफ या फिर वन बिल्डिंग, इस तरह का कॉन्सेप्ट, मतलब एक जगह पे इंसान सारी चीज़ें मिल जाएं। हमारे यहाँ जो ग्रोसरी स्टोर्स और ये सुपर मार्केट्स और मार्ट्स का जो कॉन्सेप्ट है क्या है? आपको दवाइयाँ भी मिल जाएंगी इसके अंदर, आपको ग्रोसरी की आइटम भी मिल जाएंगे, आपको क्लोथिंग आइटम भी मिल जाएंगे वहाँ पर, आपको वहाँ पर क्रॉकरी भी मिल जाएगी, आपको वहाँ पर और अपैरल्स रिलेटेड चीज़ें भी मिल जाएंगी। मतलब जो 50-60 दुकानें अलग अलग बेचती हैं वो एक जगह इंसान ले लेता है, तो इसी वजह से हमारे जो सुपर मार्केट और मार्ट्स होते हैं वो ज़्यादा चलते हैं। इसका रीज़न भी होता है, एक इंसान सोचता है यार मैं दवाई लेने वहाँ जाऊँ, फिर मैं वहाँ जाऊँ, फिर मैं वहाँ जाऊँ, इससे बेहतर नहीं मैं एक ही जगह जाऊँ, मुझे मेरी सारी हाजतें और नीड मेरी एक ही जगह से पूरी हो जाए, मुझे फ़ायदा हो जाए, बनस्बत इसके कि मैं अपना पेट्रोल चलाऊँ, मैं अपनी गाड़ी ले कर जाऊँ, फिर मैं खुद जाऊँ, फिर मैं अपना खून जलाऊँ, फिर मैं अपना टाइम जलाऊँ उसका, फिर मैं इधर मथाखोरी करूँ, फिर थोड़ी उधर मथाखोरी करूँ। इंसान क्या करता है, एक ही जगह सारी चीज़ें रहता है। तो वो समझाने के लिए मिसाल दे रहा हूँ कि क्या वो बेहतर है कि आप पहले एक 300 मीटर वहाँ चलें, फिर 600 मीटर वहाँ चलें, फिर 200 मीटर वहाँ चलें, या फिर आप एक ही जगह पर जाएँ और आपको सारी चीज़ें मिल जाएँ? तो ये वो समझा रहे हैं। मिसाल के तौर पर औलाद मांगनी हो तो एक इंसान जगह पर जाए, उसके बाद जो है ना रिस्क में बरकत मांगनी हो तो एक जगह पर जाए, इसी तरीके से है ना इम्तहान में पास होना हो तो एक जगह पर जाए, सेहत का खुदा कोई और बना के रख ले इंसान, इस तरीके से इल्म का खुदा किसी और को बना लें, इल्म कहीं और से मिलेगा। अब ऐसे में इंसान डिस्ट्रैक्टेड नहीं हो जाएगा? वो बेहतर है या फिर एक अल्लाह हमें लाहुल वाहिद कहार, अल्लाह वाहिद कहार हो माता अबदूना, उसके फिर वो आगे बढ़ाते हैं माता अबदूना मिंदून ही अल्लाह आसमान, उन्होंने पूरी जो शिर्क की जो जड़ थी उखाड़ के फेंक दी उन्होंने, और ये भी आज तक का ये शिर्क की असल यही है कि वो कहते हैं कि नहीं तुम इबादत करते, हसर के साथ कहते हैं नहीं तुम इबादत करते अल्लाह के अलावा मगर सिर्फ और सिर्फ नामों की। नामों से पहले एक बड़ी प्यारी बात करूं, जो वर्ड अल्लाह ताला दूना कुरान में इस्तेमाल करते हैं, कि दूना वर्ड जो है अल्लाह ताला ने इस्तिस्ना के लिए इस्तेमाल होता है, माता अबुदूना मिंदूनी कि नहीं तुम इबादत करते अल्लाह के अलावा, अलावा के लिए एक्सेप्शन एग्जेम्प्ट के लिए यूज़ होता है। अब कुरान में बहुत सारे वर्ड हैं, इल्ला भी आता है, गैरा भी आता है, सिवा भी आता है, अदा भी आता है, खला भी आता है, लेकिन ये दूना लफ्ज़ क्यों अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया, इसकी क्या हिकमत है? तो इसमें बड़ी बलागत मौजूद है। पता है क्या, दूना वर्ड जो है ना हमेशा जब भी बोला जाता है उसके अंदर दूसरी जो एंटिटी होती है जिससे कंपैरिजन किया जाता है उसकी तजलील होती है, बताया जाता है कि भाई वो लेवल में ही कम है। दलील क्या है भाई, पहले भी एक आयत पढ़ दी, इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अश्रक भी, अल्लाह ताला इस चीज़ को कभी माफ़ नहीं करेगा कि उसके साथ शिर्क किया जाए, वह फिर मादून ज़ालिक, लेकिन वो माफ़ कर देगा जो शिर्क से लेवल दर्जात में कम गुनाह होंगे। मतलब एक गुनाह का लेवल वो है जो शिर्क का लेवल है, दूसरे गुनाह का लेवल क्या है जो शिर्क से नीचे का लेवल है। तो उसको अल्लाह ताला ने किससे रिप्रेजेंट किया, दूना वर्ड से। इसी तरीके से सूरह जिन के अंदर जिन्नात ने जब कॉन्वर्सेशन की अल्लाह के रसूल सल्लम से, तो उन्होंने कहा कि हम में से कुछ जो है ना सालिहून व मिन्ना दूना ज़ालिक, कुछ जिन्नात हैं जो बड़े नेक पाकीज़ा परहेजगार हैं और कुछ जिन कैसे हैं दूना ज़ालिक, जो उतने पाकीज़ा परहेजगार नेक नहीं हैं लेकिन दर्जात में थोड़े कम हैं। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि माता अबुदूना मिंदूनी, जिसकी तुम इबादत करते हो अल्लाह के अलावा, मतलब वो पहली इसमें निगेशन क्या है, तजलील और तहकीर क्या है, कि वो कंपेरिजन के अंदर वो जब आप उसको इक्वालिटी करने की कोशिश करेंगे तो लेवल्स और दर्जात के अंदर वही कम है पहले। तो अल्लाह ताला को ये कह रहे हैं कि पहले तुम कोई ऐसी चीज़ तो लेके आओ, कोई ऐसी एंटिटी तो लेके आओ जो मेरे मद्दे मुकाबिल, तो वो मद्दे मुकाबिल ही नहीं है। उसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह आसमान, यूसुफ सलाम ने कहा कि वो सिर्फ़ और सिर्फ नाम है, वो स्टोरीज हैं, कहानियाँ, जिंदा जब होते हैं कुछ होता ही नहीं है, कोई थॉर्न्स नहीं है, कोई जो है ना वो बड़ी बड़ी ताकतें नहीं है, कोई कुल्हाड़े नहीं है, कुछ नहीं है,
जैसे ही मरते हैं बड़ी बड़ी स्टोरीज और कहानियां बनना शुरू हो जाती हैं, किताबों में उनकी है ना बातें आना शुरू हो जाती हैं। मतलब जब जिंदा थे तो एक जो है ना वो एक लकड़ी का तख्ता नहीं उठा सकते थे, जैसे ही मर जाते हैं पूरी कश्ती उठा लेते हैं। अजीब तुमने स्टोरीज बना के रखी हैं। तो मेरे भाई अकल के नाखून लें थोड़े से, इल्ला आसमान, उन स्टोरीज को छोड़ें, बल्कि आप क्या करें, मा अनज़लल्लाह, मतलब आप उसके ऊपर जाएं जिसको अल्लाह ताला ने नाजिल किया। और आगे वो कहते हैं, जिसको तुम समय तुम हुआ तुम बाबू, जिसको तुमने घड़ लिया, उन स्टोरीज को बना लिया तुमने, और तुम्हारे आबा अजदाद हैं, मा अनज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, जिसको अल्लाह ताला ने आसमान से उसके बारे में कोई दलील बुरहान नाजिल नहीं की। तो बता क्या चलता है कि हमने मानना सिर्फ वो है, इबादत सिर्फ वो करनी है जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ने आसमान से और अर्श से जिब्रील अमीन के थ्रू नाजिल की है अला कल्बी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद वसल्लम के दिल के ऊपर, वो इबादत। और इबादत का बड़ा आम सा कुलिया है, दुनिया में तमाम किस्म की इबादत हराम है सिवाय उसके जिसको हलाल कर दिया अल्लाह उसके रसूल सल्लम। सिंपल सिंपल सा कायदा है, उसके अलावा कोई इबादत नहीं कर सकते हम। इबादत सिर्फ और सिर्फ वो होगी जो अल्लाह ताला ने हमें प्रिस्क्राइब कर दी या फिर अल्लाह के रसूल सल्लम ने हमें समझा दी बता दी। अनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, हुक्म तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का चलता है। अमर अल्लाह ताबुदु इल्ला इय्याह, उसने हमें हुक्म दिया है कि हम ना इबादत करें सिर्फ़ और सिर्फ मगर उसकी। ज़ालिक दीनुल क़य्यिम, और यही बड़ा मजबूत ठोस पुख्ता दीन है। वलकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन अक्सर जो लोग हैं वो उस चीज़ का इल्म नहीं रखते, वो सिर्फ़ और सिर्फ ये सुनी सुनाई बातों पर चलते हैं। इसको सूरह यूनुस में अल्लाह ताला कहता है, वल्ला अनहुम मा कानू यफ्तरून, क़यामत के दिन जब हम जाएंगे ना तो ये हमारी जो स्टोरीज़ और कहानियाँ जो हमने किसी से सुन ली या किसी ने हमें बता दी या किसी ने कहीं हमने पढ़ ली, वल्ला अनहुम, ये गुम हो जाएंगी हमसे। जब ये गुम हो जाएंगी तो ये वल्लू फा वल्लू, हमें भी गुमराह करेंगे और गुमराह करवाएंगे हमसे। तो अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला ज़िंदगी में हमें तौहीद वाली मौत दे, अल्लाह ताला हमें सुन्नत इत्तबाए सुन्नत वाली मौत दे, अल्लाह ताला हमें शिर्क से महफूज रखे, शिर्क अकबर से महफूज रखे, शिर्क असगर जो कि रिया है, अख़वफ़ु मा अख़वफ़ु अलैकुम अश-शिर्क अस्गर, शिर्क असगर से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। अल्लाह ताला हमारी मौत जो है वो सुन्नत रसूल सल्लम के ऊपर दे, और हमसे कोई ऐसा अमल और कोई ऐसा काम सादिर ना कराए जो अल्लाह के रसूल सल्लम की मोहर नबूवत से हट कर हो। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमारे इस तौहीद के आज के सबक को पढ़ने को पढ़ाने को इसके ऊपर अमल करने को कबूल फरमाए और उसकी और हमें फर्दर तौफीक भी दे। अकूल कौली हादा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लिसाइरिल मुस्लिमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।